बच्चों की तरह वक्त बिताने में लगे हैं। दीवार पे हम फूल बनाने में लगे हैं। धोने से भी जाती नहीं उस हाथ की खुशबू। हम हाथ छुड़ाकर भी छुड़ाने में लगे हैं। लगता है वही दिन ही गुजारे हैं तेरे साथ, वो दिन जो तुझे अपना बनाने में लगे हैं। अफसोस के